2 सीटिंग दी है, 2 सीटिंग दी है मैम को। तो अभी पूछते हैं मैम से, मैम आपको 2 सीटिंग में कैसा अनुभव हो रहा है, और पहले आप जैसे एलोपैथी की दवाई ले रहे थे उससे क्या फ़र्क पड़ा, और यहाँ आने के बाद क्या फ़र्क पड़ा है, मेरे लिए ट्रीटमेंट लेने के बाद आपको कैसा लगा, एक बार बताइए आप कैसा। एलोपैथी से 0% है, मतलब कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। 50% आराम है, 50% रिलीज है 2 सीटिंग में मैम की। तो मैम आप अभी तीसरी सीटिंग और देते हैं आपको, तो आप एक बार सीधा उल्टा ले 50% रिलीज है मैम। एलोपैथी से कुछ भी नहीं हुआ, वहाँ इतने पैसे लगा रहे हैं लोग जाके, और वहाँ अपना पूरा का पूरा पैसा दे देते हैं और सही होते नहीं है। ये ट्रीटमेंट है ना, बोन्स का सारा आपको नॉर्मल हम मेरे को बोले 40 क्लास कंपनी पर 2-4 प्रॉब्लम है, दे दीजिए, कुछ नहीं पता है। उस दिन आप रोने लगे, आपको नहीं लगता कि आप अंदर भारी हुई हो, अंदर सफाई करने के बाद वो नॉर्मल बात है। उससे हमने कोरेक्स और सर्वाइकल को मैम को अभी ट्रीटमेंट किया है, जिससे कि उनकी बोन्स अच्छा नहीं लग रहा था और आराम से अभी मैम के जितने भी मसल्स हैं ना, सारे के सारे हम मोबिलाइज करते हैं, क्योंकि बोन्स हमारी अटैच होती हैं चीज़ों से, बोन्स से अटैच हो जाती हैं, बोन्स आराम से तो रिलीज करते हैं हम सारा का सारा। अब कोरेक्स रिलीजर वो चाहते हैं तो विदाउट 1 मिनट में उसको कर सकते हैं। सांस लो, छोड़ो, सांस लो, तो हमारे बिल्कुल अनाड़ी देखिए, छोड़ो, ठीक है, नॉर्मल डिजीज को क्योर कर देता है आधे सांस मिनट लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, 3 दिन आप उसमें देखिए, आप कंपनी बताओ मैं छोड़ो, छोड़ो, आपसे बोले जैसे बोले आपके माता की छोड़ो, बोले बोले 3 दिन आप उसमें देखिए। ये मैम के L4 और L5 में गैप है, थोड़ा डिस्क बल्ज है, वो गैप को रिड्यूस करिए एसिड वेट के द्वारा हम उनको रिड्यूस करते हैं। पूरा का पूरा सांस छोड़ो। ये अभी पॉपअप साउंड आया है, ये मैम का L5 और L4 के ट्रीटमेंट के दौरान अपोजिट साइड करेंगे। एक मिनट बेटा, मैं आ रहा हूँ। मैं आ रहा हूँ बेटा, मैं आ रहा हूँ, बस एक मिनट। जी जी जी, जूम कर दिया है मैंने। बेटा मैं आ रहा हूँ, रुक जाओ, बस 1 मिनट रुको बेटा, 1 मिनट, एक मैं वीडियो बना रहा हूँ। सर पॉज करूँ 1 मिनट।